करवा दी अपशगुन, कर दी छींक। गलती से पैदा हुई औलाद 2 मिनट रुक नहीं सकता था, 2 मिनट बाद छींक नहीं खा सकता था, हरामजादा। सॉरी पापा। अब सॉरी बोलने का क्या फायदा, अपशगुन तो हो गया ना। तेरी वजह से रुकना पड़ेगा मुझे, फालतू का लेट हो जाएगा ऑफिस जाने में। अरे बेटा तुझे छींक कैसे हो गई? तेरी तबीयत तो ठीक है ना? हाँ पापा तबीयत ठीक है। तुझे जुकाम तो नहीं है? अरे पापा जुकाम नहीं है। सॉरी पापा, आप इसी वक्त ऑफिस जा रहे थे और मैंने छींक मार दी। मुझे भी इसी वक्त ऑफिस के लिए निकलना था। इसमें तेरी गलती नहीं है, मेरी गलती है।